नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कैसे आप Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को आप लोग ऑन कर दें। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते काफ़ी ऑप्शन है, तो आप लोग को म्यूजिक, गेम एंड मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप लोग को बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोग को ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आप लोग को इसमें लिखना है मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है बगल में देख सकते हैं। तो दोस्तों उसके बाद आप लोग को मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद आप लोग को अबाउट फ़ोन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को MIU वर्जन पर 7 बार टैप करना है। उसके बाद आपके Redmi Note 11 Pro 5G फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को बैक आने के बाद आप लोग को एडिशनल सेटिंग में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। तो दोस्तों यदि आप Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, तो इस सेटिंग को आप लोग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यही 3 सेटिंग करना है। उसके बाद आपके Redmi Note 12 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।